कभी कभार ऐसा होता है कि बाज़ ऐसी बातें होती हैं लोगों के सामने बोलने की नहीं होती, लेकिन बे इरादा इंसान के मुंह से निकल जाती है। बाद में वो कहता है कि भाई किसी को मत बोलो, ये बोलने की बात नहीं है। लेकिन जब किसी के बोलने की बात ही नहीं थी तो आप बोले क्यों? तो उसकी मिसाल देते हुए आप समझाते हैं, आँचुना कस अत्सो अज खामियास ईंद हाँ गर्दत बिना खाहे तो बास, जैसा कि छींक और अंगड़ाई है बे इख्तियार निकल जाती है, इसमें इरादे का कोई अमल दखल नहीं होता। जब जमाई आती है, अंगड़ाई आती है, तो इंसान बे इख्तियार अपना मुंह खोल देता है। अब वो बाद में उसको कंट्रोल करेगा अलग बात है, लेकिन उस वक्त तो उसका मुंह खुल जाता है, उस वक्त तो उसके मुंह से छींक निकल जाती है।